हिचकी आना एक आम बात है जो कि ज्यादातर अपनी मर्जी से आती है और मर्जी से जाती है। भारत में हिचकी आने का कारण किसी प्रिय व्यक्ति द्वारा हमको याद करना मन जाता है। लेकिन हिचकी आने के की कारण हो सकते हैं। आइए जाने हिचकी के प्रमुख कारण रोकने के घरेलू उपचार। हिचकी आने के कारण गर्दन को स्ट्रेच करने पे, लैरिंगाइटिस, मिर्ची, आइड्रम की जलन, जनरल एनेस्थेसिया, सर्जरी, सूजन, फोड़ा, संक्रमण, मधुमेह, अत्यधिक शराब पीना, गर्म और मसालेदार भोजन, धूम्रपान, तेजी से खाना। हिचकी रोकने के उपाय, जितना संभव हो रोक कर देखें। ध्यान हटाने से हिचकी बंद हो जाती है। सोडा के साथ पानी लेना मदद करता है। कुछ भी गर्म न पिएं, याद रखें। बर्फ पानी वाला पानी पिएं। लहसुन का एक टुकड़ा पानी के साथ कैप्सूल की तरह लें। अपनी आंखें बंद करें और धीरे धीरे अपनी आंखों दबाएं। कुछ चीनी खाएं। 1 चम्मच मूंगफली खाएं। शहद का 1 चम्मच खाएं। हमारे द्वारा दी गई जानकारी को पहले करके देखें, उसके बाद अगर आपको हमारा ये तरीका पसंद आए तो हमें कमेंट द्वारा ज़रूर बताएं और हमारे चैनल को व अगली वीडियो देखने के लिए अभी सब्सक्राइब करें। हाशम.com चैनल बेल आइकॉन को ज़रूर दबाएं।